Let's move ahead and see that the classification of chillers based upon the type of compressor. Compressor के basis पे हम किस तरीके से chillers को classify करते हैं. पहला classification जो है that is the reciprocating compressor, जहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, जो compressor का type है वो reciprocating compressor use करेंगे, तो वो chiller हमारे लिए क्या कहलाएगा, reciprocating compressor, जो इस तरीके से होगा जिसके अंदर पिस्टन है, सिलेंडर है, क्रैंकशाफ्ट है. इसका ऐसा एक सेक्शनल व्यू मैंने यहाँ पे शो किया है, जहाँ पे क्या है कि एक तरफ से रेफ्रिजरेंट इन करेगा, एक तरफ से रेफ्रिजरेंट आउट हो जाएगा. So that is the reciprocating compressor. Now the second one that we have, that is the screw compressor. स्क्रू कंप्रेसर के अंदर क्या होता है, ये ट्विन स्क्रू दिख रहा है आपको, ये दोनों स्क्रू टाइप में, एंड इन बिटवीन दैट इसके बीच में क्या होता है, रेफ्रिजरेंट को हम कंप्रेस करते हैं. तो दैट इज द ट्विन कंप्रेसर टाइप. थर्ड वन, इट इज द स्क्रॉल कंप्रेसर. स्क्रॉल कंप्रेसर कैसा होता है, ये लेट्स सी. यहाँ पे ये स्क्रॉल बेस्ड कंप्रेसर और इसके बीच में रेफ्रिजरेंट इंसर्ट होता है, और ये क्या होता है, यहाँ से ये कंप्रेस्ड होता है. तो दैट इज द स्क्रॉल कंप्रेसर. सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर इज आल्सो देयर, जिसमें जिसकी सीओपी हाई है एज कंपेयर टू द स्क्रॉल एंड स्क्रू कंप्रेसर. एंड कंस्ट्रक्शन वाइज ये सेक्शनल व्यू मैंने शो किया है. Let's move ahead and see the last type of compressor that we have, that is the magnetic compressor. और ये बहुत important है because magnetic compressor क्या होता है, it is very compact in structure and very high efficiency as compared to the other. मतलब इसकी efficiency water cooled screw chiller से, water cooled centrifugal chiller से बहुत ही ज्यादा है. ठीक है, तो magnetic compressors में जो दो तीन important चीज है जिसको मैंने इसमें highlight किया है. The first one कि ये एक फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल के प्रिंसिपल पे वर्क करेगा. एंड इन दिस व्हाट एग्जैक्टली हैपन कि बेस्ड अपॉन द फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल एक मैग्नेटिक फील्ड डेवलप किया जाएगा, जिसके कारण क्या होगा, जिसके कारण आपका मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होने के कारण क्या हो जाएगा, कंप्रेशन का प्रोसेस होगा. सो इट इज एन ऑयल फ्री कंप्रेसर. इसके अंदर कोई भी ऑयल आपको इंसर्ट नहीं करना, लुब्रिकेशन ऑयल. दैट इज वन बेनिफिट. परमानेंट मैग्नेट सिंक्रोनस मोटर, जो इसके अंदर मोटर है वो दैट इज अ परमानेंट मैग्नेट टाइप एंड सिंक्रोनस मोटर. 2 स्टेज कंप्रेशन है, 2 स्टेज में इसमें कंप्रेशन हो जाता है. सो that will increase the compression ratio also. So this is one of the more benefits. So अभी जो भी हमने कंप्रेसर के टाइप देखे, बेसिकली 5 मेजर कंप्रेसर्स यही है जो आपके चिलर्स में यूज होंगे. फर्स्ट वन इट इज रेसिप्रोकेटिंग, सेकंड वन it is your scroll compressor, centrifugal compressor and magnetic compressor. Let's see. अब इसी पे जो chillers हमारे निकल गए हैं. So first type of chiller, it is your air cooled scroll chiller. Then air cooled screw chiller is there. Then water cooled screw chiller is there. Water cooled centrifugal chiller and water cooled magnetic chiller. So major जो 5 type के chillers आपको मिलेंगे इंडस्ट्री के अंदर, that is these types of chillers. Generally water cooled scroll भी आता है, water cooled scroll chillers is also there, but वो मतलब most जो common है, 5 common types of chillers that we can have, ये हमने यहाँ पे लिख दिया. ठीक है, अब इसके परफॉर्मेंस को कैसे जज करेंगे, इसे कैसे सेलेक्ट करेंगे, दैट हम आगे अभी इस वेबिनार के अंदर देखेंगे. ओके, यू कैन आस्क योर doubts also. Those who are facing some connectivity issues, you can check with your internet, because I think I'm audible to everyone. Okay, details required to select yes sir. One question. Yes, this sir. magnetic compressor can be used for air cooled chiller also, because the lift is very less in magnetic chiller, na? It is used for air cooled also. That is what you want to ask, sir? Yeah, right. Yes sir. देखिए अभी रिसेंटली कुछ एक दो कंपनीज ने, वोल्टास ने एक लॉन्च किया है एयर कूल्ड मैग्नेटिक चिलर्स आल्सो. बट यहाँ पे जो मैंने लास्ट पीपीटी में शो किया, ये 4-5 कॉमन टाइप्स ऑफ चिलर्स है. बट डेफिनेटली रिसर्च इज गोइंग ऑन दैट हाउ द एयर कूल्ड मैग्नेटिक चिलर्स. So as of now it is not very much common. Only one of the brand is just I've just tried it. So it is not very common in installation. जो भी हमारे इंडस्ट्री से हैं, they can easily observe कि आपको इसी 5 तरह का चिलर्स मोस्ट कॉमनली 99% प्लेसेस पे आपको ये मिलेगा. Air cooled centrifugal chillers is also some of the companies are trying to manufacture, but it is still not common.